तो हेलो गाइस, हम आ गए हैं होंडाई वरना की टाइमिंग। ये देख सकते हो आप। ये वरना का इंजन है, न्यू मॉडल 2021 मॉडल। न्यू मॉडल बोलते 21 मॉडल। कपड़ा मारो इस पर, कपड़ा। तो ये है हमारी टाइमिंग। इसे बराबर तो कर, आमने सामने जब यहाँ जब तो पता पड़ेगी। हो गई। बस। तो गाइस देख सकते हो आप, ये दोनों निशान हैं और चैन पे हैं निशान हमारे, ये रहे, देख सकते हो। रात में दिखने की ना वजह से हमने फ्लूट से निशान डाल दिए हैं फिलहाल। और नीचे देख सकते हो, नीचे लग रहा है पीला सा निशान है, ये रहा चैन पे, ये लग रहा, ठीक है। और ये पंप की कोई टाइमिंग नहीं होती, ठीक। इसकी दो ये कैम्प सेम होती हैं बिल्कुल। ये है एग्जॉस्ट कैम्प और ये है इनलेट वॉल्व वाली कैम्प। इसमें यहाँ पे लिखा भी रहता है। ये रहा। तो गाइस